गाइस, गुड मॉर्निंग। स्वागत है आप सभी का एक और नए दिन एक और नए ब्लॉग में। देखो अभी बैकग्राउंड पूरा पीछे जंगल है और हम लोग चलने वाले हैं एक बेहतरीन से जगह में। और भाई बता रहे जो अभी कैमरा पकड़े हुए उन्होंने बोला कि एक मस्त जगह है, तो हमने बोला कि चलते हैं। हमने प्लान परसों ही बनाया था पर कुछ यही नहीं, एक दिन का फ़ोन उठाया, अगला दिन आज का प्लान बना था कि हम लोग 4:30-5 बजे सुबह ही निकल जाएंगे। पर इस बार मैं ही नींद में रह गया और मैंने कॉल ही नहीं उठाया। पर अभी 6:30 हो रहा है और हम लोग समय पर लगता है निकल गए हैं। थोड़ा सा लेट हुए पर कोई दिक्कत नहीं, उससे समय पर टाइम पर पहुंच जाएंगे। और अभी कुछ खास नहीं है, चलते हैं पीछे उधर। और जैसा कि बताया है मस्त जगह है, तो सारी व्यवस्था के साथ जा रहे हैं, जाएंगे, डुबकी लगाएंगे, आएंगे और आपको नज़ारा दिखाएंगे। तो आप बन जाओ हमारे साथ वीडियो में और वीडियो का मजा लो। तो अभी हम लोग पहले यहाँ नदी में आ गए, अभी जस्ट उतरे थे और नदी में पहुँच गए। और यहाँ ये नदी नहीं है, करेक्ट मी नाला है। और ये छोटा सा नाला इधर पूरा, ये छोटा सा नाला है। और यहाँ पर जो इधर ऊपर तरफ ना कुछ घर है, तो वहाँ के लोग को पानी यहाँ से मिल जाता है। और ये छोटी सी नाला है जहाँ पर आराम से 15-20 मिनट बैठा जा। यहाँ पीछे घर वालों से हमने कुछ सहायता ले ली और अपने लिए कुछ सामान थे जिसमें हम लोग मैगी वैगी बना सकते थे, वो चीज़ ले लिया है। तो देखो, तो हम लोग पपीता के बारे में भी सोच रहे हैं, कटोरा ले लिए हम। और सामग्री अंदर में भी कुछ रख ली हैं, तो वो बनाने में काम आ जाएगा। इधर काफ़ी मददगार थे, बोले कि ले जाओ जो ले जाना लेते आना खाने के लिए। बस इधर लगे हुए हैं सारे पपीता, पेप्सी और हल्दी वगैरह सब लगा हुआ है इधर। तो हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ का जो सीन है ना वो बहुत तगड़ा है, आप चारों तरफ देख सकते हो। यहाँ काफ़ी बेहतरीन है। और यहाँ पर पानी में, नदी में आराम से पैर डाल के बैठो। हम आराम से 15-20 मिनट यहाँ बैठे हैं और बस मज़ा लिए। तो किधर से सूर्योदय भी हो रहा है, तो काफ़ी मज़ा आ रहा है। और क्या, थोड़ा देर और बैठते हैं। पानी का करंट भी थोड़ा उतना तेज़ नहीं है, तो अच्छा लग रहा है। पैर नीचे हल्के हल्के मछली काट रहे हैं ना पैर में, तो गुदगुदाहट से मज़ा आ रहा है। तो और कुछ खास नहीं, यहाँ पानी काफ़ी अच्छा लग रहा है यहाँ बैठने में और अच्छा सुकून सा लग रहा है। तो कुछ देर बैठते हैं यहाँ और मतलब 15 मिनट तो हम बैठ चुके हैं और कुछ 10-15 मिनट बैठते हैं, उसके बाद आगे बढ़ते हैं। हमें आगे उधर जाना है, ये नदी को पकड़ के और आगे जाना है। तो वहाँ तक पहुँचना में थोड़ा टाइम लगेगा। अभी हमें 1 घंटा हो गया है, जस्ट आधा किलोमीटर या 1 किलोमीटर के लगभग में हम लोग आगे आए हैं। तो कोई बात नहीं, धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे। पर जो मज़ा है ना, आनंद है प्रकृति का, उसको लेते आगे बढ़ेंगे। क्योंकि बहुत कम टाइम होता है यार कि आप जब नेचर के साथ टाइम स्पेंड करते हो, तो जब भी करो खुली करो और पूरा मज़ा लो। आप हमारे साथ मज़ा लो। चलो हो गया, अब धीरे धीरे आगे बढ़ते हैं पानी के करंट के साथ। चलो। तो यहाँ पानी भी बिल्कुल साफ़ है, देखो इधर अंदर तक के पत्थर हमें दिख जा रहे हैं। और ऐसे ज़्यादा गड्ढा तो है नहीं, पर फिर भी जो भी है यहाँ देखो, जैसे यहाँ हाथ भर का पानी है और आराम से आपको आपके अंदर के हाथ और पत्थर दिख जाएंगे। तो पानी भी काफ़ी साफ़ है, तो यहाँ काफ़ी मज़ा आ रहा है। तो यहाँ देखो नीचे काफ़ी अच्छा तेज़ बहाव, यहाँ से जैसे जैसे हम ऊपर आ रहे हैं ना वैसे बहाव थोड़ा तेज़ होता जा रहा है। और यहाँ अगर हमारी स्लीपर नीचे चली गई तो वो पूरी नीचे चली जाएगी। तो बहा के देखते हैं एक बार पूरा ऐसे करें। तो इधर जो है ना अच्छा लग रहा है, यहाँ पर लग रहा है यहीं पर नहा ले और वापस चले जाए। पर थोड़ा सा और आगे जाना है और थोड़ा और नज़ारा देखना है। गस्तों में
जीने में जुनू ससीने में। आगे जाने का कोई सही मार्ग नहीं है, कोई रास्ता नहीं है, इन लोग को पत्थरों से होकर ही जाना पड़ेगा। देखो इधर ऊंचे ऊपर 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 और ऊपर और ऊपर, और चलते चलते पहुंचेंगे इसी तरह, क्योंकि इधर रास्ता नहीं है। रास्ता हमका मिलेगा अगर थोड़ा सा उधर से जाना पड़ेगा तो रास्ता मिलेगा, राइट। तो उधर से नहीं, अरे उधर से नहीं चलते और यही रास्ते से धीरे धीरे ऊपर चढ़ते हैं और आगे जाकर कुछ खा लेते हैं। और चलो तो फिर। हाँ तो देखो अभी हम लोग जो लोकेशन में है ना, ये बिल्कुल बयां करने वाला नहीं, और कैमरे में भी उतना अच्छा नहीं आता, क्योंकि इतने बड़े बड़े विशाल विशाल पत्थर यहाँ पर है जिस पर हम बैठे हुए हैं, वो भी इतना बड़ा है, पूरा यहाँ से वहाँ तक एक ही पत्थर बड़ा है। और पीछे आपको जो पत्थर दिख रहा है, ये बिल्कुल वहाँ से शुरू से अंत तक जा रहा है एक ही पत्थर, और इधर बड़े बड़े पत्थरों के बीच से पानी नीचे से आ रहा है। तो ये बिल्कुल देखने लायक है। हम थोड़ा सा और आगे जाते हैं और वहाँ से देखने का प्रयास करते हैं कि कैसा नज़ारा आता है वहाँ से। तो क्लिप तक वहाँ तक जाते हैं आगे तक, और फिर बताते बस गिर ना जाए। वहाँ का स्थान बहुत डेंजर, गिरे तो खाई। बता रहे हैं कि वहाँ पे व्यू पूरा अल्टीमेट है वहाँ से, और कोशिश करेंगे कि उस साइड आगे तरफ जाने का, जहाँ पर झरने जैसा आ रहा है पानी, तो वहाँ कोशिश करते हैं जाने का। और क्या बताएं इस जगह के बारे में। कैमरे में आपको पत्थर यहाँ पर छोटे छोटे लग रहे होंगे, यहाँ से आपको देखने में लग रहा होगा, और जो आंखों से दिख रहे हैं ना, वो बयान नहीं किए जा सकते। अभी ये लड़का देखो पूरा हमारे लिए रास्ता बना रहा है, और हम बिल्कुल बीच में हैं यहाँ देखो, और इधर नीचे झरना, इधर साइड में। तो हम लोग ऊपर जाने का रास्ता ढूंढ रहे हैं। हाँ तो अभी देखो सूरज भी पूरा ऊपर आ गया, और हम लोग जो रास्ते से आए हैं वो दिखा देता हूँ। ये झाड़ के बीच से होकर आए, क्योंकि उधर से जाने का रास्ता तो था सदाबहार वन का घंघोर जंगल सदाबहार वन का घंघोर जंगल है ये। तो यहाँ पर से हम लोग ऊपर चढ़े। यहाँ नीचे आपको बीच बीच में होल्स दिख रहे होंगे, गुफाएं टाइप की छोटी छोटी। तो वहाँ पर शाही जंगली जीव है ना, शाही रहते हैं। तो अभी अंदर घुसे होंगे भाई, हम उनको क्यों डिस्टर्ब करें। और यहाँ से बस पेड़ ही दिख रहे हैं, घास फांस दिख रहे हैं, और कुछ भी नहीं दिख रहा। तो आगे बढ़ते हैं धीरे धीरे। और इधर से थोड़ा रास्ता है सही, क्योंकि इधर से जो हम लोग आए हैं वहाँ रास्ता उतना अच्छा नहीं था। तो चलते हैं और बताते हैं आप लोग। छोड़ा है जहान नीचे मैं तुम्हारे, अब हूँ हवाले। अब दूर दूर लोग बाग मीलों दूर ये वादियाँ, फिर धुआं धुआं तन्हर बदली चली आती है छूने। पर कोई बदली कभी कहीं कर दे तन गीला, ये भी ना हो। मंजर पर मैं रुका नहीं, कभी खुद से भी मैं मिला नहीं। ये गिला तो है मैं खफा नहीं। शहर एक से गांव, एक से लोग, एक से नाम, एक अभी देखने में तो ये छोटा सा लग रहा है, पर जो पानी का यहाँ बहाव है ना, वो बहुत तेज है। तो बहुत तेज मार रहा है उसको, वहाँ पे बैठने नहीं सक रहे हैं। वो हमको बुला रहे हैं, देखिए देखिए देखिए, बहुत मजा आ रहा होगा अभी।
आप भी आए यहाँ पे। खत्म तुम पे सफरनामा, जिसे ढूंढा ज़माने में मुझे में था। बैठने पानी को बैठने नहीं दे रहे, मेरे सारे इतना तेज बहाव है कि वो अपने शरीर को संभाल नहीं पा रहे। सफरनामा मेरी ओर से उठा, तेरी ओर को कदम पहला, मिलेंगे हम। तो अभी हम लोगों को आए हुए यहाँ 4 से 5 घंटे हो गए और हमने पूरा घूम लिया इधर उधर। और लास्ट में जो नहाए ना, जो पहले हम लोगों ने देखा था वहाँ पानी जहाँ गिर रहा था, वहाँ हम लोग लास्ट में आके नहाए। तो जैसे लग रहा था कि पानी बहुत तेज़ होगा और गहरा होगा, पर अंदर जब गए तो उतना गहरा नहीं था और पानी का जो प्रेशर था वो बहुत ज़्यादा तेज़ था। और लगा था हमें कि वहाँ अंदर डूबेंगे नहीं तो मज़ा कैसे आएगा, पर जब डूबे तो आनंद आ गया भाई, मज़ा आ रहा था बहुत ज़्यादा अंदर। ये तो गया भी नहीं उधर, सामने नहाया तुरंत उठ गया। तो हम अंदर गए और खूब मज़ा आया वहाँ। बाकी हम लोगों ने पूरा घूम लिया इधर उधर। और आप लोगों को अगर शॉर्ट्स मज़े आए होंगे, मज़ा आया होगा अगर देख करके। तो इधर देखो अभी पेड़ जितने लगे हुए हैं इधर सब मस्त लग रहा है, पीछे भी इधर। अब हम लोग चल रहे हैं घर और उम्मीद है आपको मज़ा आया होगा। सो यहाँ का नज़ारा और खूबसूरती देखकर मतलब मन हुआ था हम लोगों का कि चलना है दिन। रोज़ रोज़ बस घर में ही एक ही काम करते करते बिल्कुल बोर से हो रहे थे, तो सोचा कुछ करते हैं और प्रकृति से बेहतर और क्या हो सकता है। तो चल इसीलिए हम लोगों ने सोचा कि नहीं तो चला जाए और आप लोगों को भी दिखाया जाए अच्छे अच्छे नज़ारे। और बिल्कुल वहाँ से कैमरे में उतना अच्छा नहीं लग रहा था, वहाँ पर जो पत्थर बड़े बड़े थे ना, पर आंखों से बताओ तो बिल्कुल एकदम अल्टीमेट नज़ारा था। और उसके ऊपर जब गए तो वो जो छोटे छोटे पत्थरों के बीच में वीडियो निकाले, वो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर मार देना। बाकी हम घर चल रहे हैं, आपको उम्मीद है कि वीडियो मज़ा आया होगा। अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना मत भूलना अपने दोस्तों के साथ। अगर चैनल पर पहली बार आए हो तो यार सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं जल्द ही अगले व्लॉग में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, पीस आउट।